जहां आज पूरा देश डेमोक्रेसी की जीत का जश्न मना रहा है। तो ऐसे में आसाम के कई लोगों की जिंदगी आज तबाह हो चुकी है, क्योंकि 1998 के बाद यहाँ अब ऐसी बारिश हुई है जिसके कारण 850 से ज्यादा गांव डूब चुके हैं। 12 जिले पूरी तरह प्रभावित हैं एंड अब तक 60 से ज्यादा लोगों की जान जा चुकी है। पर उससे पहले समझते हैं कि आखिर ये सब हुआ कैसे। जहां सबसे बुरा हाल अपर असम के जिलों का है। मौसम विभाग के मुताबिक कुछ ही घंटों में 100 मिमी से ज्यादा बारिश रिकॉर्ड की गई। वहीं कई एक्सपर्ट्स का कहना है कि कम समय में हुई भारी बारिश और खराब ड्रेनेज सिस्टम ने हालात और बिगाड़ दिए। फिलहाल बारिश रुक चुकी है, लेकिन कई इलाकों में राहत टीमें अब भी नहीं पहुंच पाई हैं। लाखों लोग इस आपदा से प्रभावित हुए हैं। ऐसी ही हर बड़ी खबर सबसे पहले जानने के लिए ज्यादा सोचिए मत। भारत एक्सप्लेन को फॉलो कर दीजिए।